सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। सो आज हम जा रहे हैं नाइट राइड पे। सुबह में टाइम मिला नहीं राइड पे जाने के लिए बिकॉज आज बहुत बारिश हो रही थी, बहुत लिटरली। हमारा प्लान था वैसे 3-4 बजे तक जाने का, बट वो पॉसिबल हुआ नहीं क्योंकि बारिश आज बहुत थी। सो इसलिए हम रात में जा रहे हैं राइड पे। साथ में पिलियन भी है, पिलियन के साथ राइड पे जाने वाला है। बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। बहुत लोग देखेंगे कैमरा तो क्या रिएक्शन देंगे आई डोंट नो, लेकिन क्रेजी रिएक्शन होने वाला है। लेट्स गो। भाई एग्जॉस्ट नोट जो एमटी का स्टॉक एग्जॉस्ट है ना भाई, क्या ही साउंड करती है 7000 आरपीएम पे रैप करने पे। बहुत ज़्यादा। बहुत जन कहते हैं कि तुम एग्जॉस्ट चेंज कराओ, एग्जॉस्ट चेंज कराओ, बट लिटरली गाइस 7000 आरपीएम के बाद ना एक लेवल तक लगता है कि हाँ साउंड बहुत डिफरेंट आ रहा है। 2000 years later. भाई इसका तो अलग ही लाइन चल रहा है। देखो 60 रुपये का पेट्रोल डाला है। हमारी गाड़ी हो गई फ्यूल अप। सो चलो स्टार्ट करते हैं अपनी राइड। चेक करो गाइस, पूरा रोड खाली है। थार ड्रीम कार है अपनी, थार। भाई थार का ना अलग ही स्वैग है, बहुत ज़्यादा। भाई और किसी नॉर्मल गाड़ी में तुम बैठ जाओ, सुजुकी में, आर्टिका में, इससे अच्छी लेकिन थार से जो बंदा उतरता है ना, उसका भाई उसका सिस्टम है, उसका रोला चलता है फिर। रोला जमाना है लोंडो में, रोला क्रेज दबदबा। इधर कावासाकी का शोरूम था यहाँ पे, बट यहाँ से हटा के अभी कोई और अदर ब्रांड लेके आ गए। चीटिंग करता है तू, चीटिंग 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 करता है तू। चला जा भोस। लिटरली गाइस हम आ चुके हैं अब। अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। कल्याण जस्ट ब्रिज क्रॉस करते ही कल्याण एंटर हो जाएंगे हम। सॉरी सॉरी गाइस, तबीयत थोड़ी डाउन है, बट फिर भी मैं वीडियो शूट के लिए निकल गया हूँ। स्टिल मैं खांस रहा हूँ, खांसी है मुझे, बट पहले से ही प्लान बना रखा था शूट पे जाना है, शूट पे जाना है, शूट हम आज शूट करना, बट बारिश ने ना पूरा प्लान ना चौपट कर दिया, पूरा A to Z। अब जाके रात में थोड़ी बारिश कम हुई, मैं बोला चलो राइड रात का राइड के भी मज़े ले लेंगे और साथ ही साथ हमारी वीडियो भी बन जाएगी, इसलिए बोल। एंड एक और चीज़ कि GoPro नाइट में कैसा परफॉर्मेंस देता है, नाइट वीडियोस कैसे आते हैं, ये भी टेस्ट करना था। सो हमारा ये भी हो जाएगा।
वाइज़र बंद कर दिया मैंने बिकॉज बहुत मिट्टी उड़ रही थी, बहुत ज़्यादा मेरे आंखों में आ रही थी पूरी। मेरे एमटी पे क्या मॉडिफिकेशन लाना है, बहुतों ने बोला था कि मॉडिफिकेशन मुझे क्या इसमें मॉडिफाई करने की ज़रूरत है, मुझे आप लोग बताओ। तो हम लोग धीरे धीरे एक एक चीज़ मॉडिफिकेशन करेंगे हम इसमें अपने एमटी में। एमटी का जो क्रेज़ है ना गाइस बहुत ज़्यादा है भाई, बहुत ज़्यादा। लिटरली हर एक यंगस्टर का ना मतलब ड्रीम बाइक है, ड्रीम। लिटरली मुझे मालूम है गाइस कि मैंने ये बाइक कैसे मतलब ऑन की, कैसे मैंने ये बाइक ख़रीदी। लिटरली 1.5 साल पहले मैंने मतलब गाइस बोलोगे ना 1.5 साल पहले मुझे ये गाड़ी लेनी थी, 1.5 साल पहले। सो गाइस व्हीली ट्राई करने वाला। गाइस पीछे से कोई तो आ रहा है। अपने पिलियन को बोल दिए चलो। गाइस लिटरली गाइस बहुत औसम है, बहुत भागने में। पूरा खुला रोड है, पूरा खुला रोड है। जाते हम बस आगे रास्ता है बंद। चलो फिर लेते हैं टर्न, चलते हम वापस। पिलियन हमारा डर गाइस, लिटरली पिलियन डर गए। सोम्स मना कर रहा है मेरे को, कोई नहीं हम ट्राई नहीं करेंगे अब। पर गाइस हमें पता है हमें हमारा कंट्रोल कितना अच्छा है, बट पीछे वाले को थोड़ी पता रहता है कि हमें कहाँ कंट्रोल करना है, कहाँ पे गाड़ी भगानी है। गाइस जो गाड़ी चलाता है उसे ही पता रहता है और वही जानता है कि कैसे कंट्रोल करना है। बहन डर गई। लिटरली गाइस ये वाला मीम ना बहुत वायरल, बहुत। अक्षय कुमार की यार वाकई में एक्टिंग अनबीटेबल है गाइस, एकदम कैरेक्टर में खो जाता है वो। आप कॉमेडी करा लो, एक्शन करा लो, भाई सब में वो बंदा फिट ही आ जाता है। भाई यहाँ पे तो भयंकर वाली बारिश हुई है गाइस, लिटरली पूरा का पूरा रोड गीला है, पूरा A to Z। इसमें कुछ कहने वाली बात ही नहीं है। हम 60-70 के ऊपर तो जाने वाले नहीं है गाइस, हम 60-70 के ऊपर तो जाने वाले नहीं है गाइस। चूतिया बनाया तुमको। बिकॉज पूरे कपड़े गंदे हो जाएंगे पूरे।
60-70 बोला था, हम तो 70 प्लस चल रहे। हाँ गाइस, बारिश इधर बहुत ज़्यादा बारिश हुई है। अभी पता नहीं फिर बारिश होने वाली है, लग रहा है मुझे तो। अब हम तो धीरे ही चलने वाले, नहीं तो पूरा कपड़े तो पूरे गंदे हो जाएंगे, पूरे A to Z। चलो गाइस, इस वीडियो को करते हैं हम यहीं पे एंड। मिलते हैं फिर एक और नए वीडियो के साथ, तब तक टिल देन गुड बाय, स्टे सेफ एंड राइट सेफ।